रात के 12 बजे हैं और मैं यहाँ पर मेकअप कर रही हूँ क्योंकि मुझे वीडियो शूट करना था। दिन में मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलता और हाँ, मेरे चेहरे पे भर-भर के निशान हो रखे हैं, दाग धब्बे हो रखे हैं, जिन्हें मैं अभी होम रेमेडी ट्राई करके बिल्कुल भी हटा नहीं सकती क्योंकि मेरे पास बिल्कुल भी समय नहीं है। इसलिए मैं मेकअप कर के इसे भर-भर के छुपाया है और हाँ, यहाँ पे मैं खुले बाल रखूँ या बाँध के रखूँ, मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, तो आप कमेंट करना। और मैं यहाँ पे थोड़ी-सी मोटी भी हो गई हूँ क्योंकि मेरा वज़न 70-80 केजी हो गया था, जो मैंने अभी-अभी कम करना शुरू कर दिया है। तो ये ड्रेस काफ़ी अच्छी है जो मैंने मीशो से ली थी और ये सैंडल इसके साथ बहुत ही अच्छा लग रहा था। तो फाइनल ये रहा मेरा फाइनल लुक जो मैंने क्रिएट किया है। तो आप कमेंट करके बताना कैसा लगा?